हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। बड़ों को राम राम, छोटों को प्यार। आज का ब्लॉग शुरू करते हैं, चलिए देखते हैं।
राधे राधे जी। कैसा लगा हमारा ब्लॉग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना प्लीज़। लाइक शेयर और कमेंट। देख रहे हैं आप रूबी नीरज का चैनल। राधे राधे जी। साइड में दीवार वो है, हाँ साइड भी आरसीसी है। और कितना यार अंदर को नहीं दबेगी फिर दीवार भी। एरिया में दीवार बैठ रही है। अब उसके बराबर लेंथ रहा है देखो।